अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप कि आप लोग सब ठीक होंगे। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है लेक्चर नंबर 12। इट इज़ रिगार्डिंग अबाउट द टीसीपी, द सेकंड टाइप ऑफ सर्विस विच इज़ बीन प्रोवाइडेड बाय द ट्रांसपोर्ट लेयर। इट इज़ बेसिकली अ कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस एंड टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द वर्किंग मैकेनिज्म्स इन डिटेल ऑफ टीसीपी। सो इन द लास्ट लेक्चर वी हैव डिस्कस अबाउट द pipeline protocols and how they increase the utilization. So today's lecture is about the TCP, and in previous lectures we have discussed about the unreliable service, which is the UDP based service. So TCP is basically a reliable transmission, is a protocol to transmit the data and reliable, and it is basically reorders, or it allows retransmission of the lost segments, and it reliably delivers the data to the receiver. So TCP is defined in RFC 793/1122, 1323/2018, and 2581. So you can have a look in these RFC, basically it is defined these RFCs and its working mechanism as well. So TCP basically designed to provide a connection oriented service for the transportation of data. For transmission of data to be in reliable form, it means the data has to be delivered, and data which user has been transmitting has to be guaranteed that it must be delivered at the receiving end. So what TCP do here is, whenever a lost segment has been detected, it retransmit that lost segment. And in the TCP, we will assume that it is point to point, and in which one sender and one receiver. And in this, the lost segment will be retransmitted. So it means it will reliably deliver the data to the receiver, which means that the sender has been guaranteed that your transmitted data will not be lost in any case. But it will be delayed, it will be delivered after some time, but it cannot be lost. So TCP can be implemented using the pipelined architecture, in which we should make sure that the congestion and flow control mechanisms are done to avoid the congestion, and to make sure that sender does not overwhelm the receiver. In this, we will assume that the data is in bidirectional flow, and which means the data is been full duplex format. It means the sender and receiver can transmit the data simultaneously, and there is a limit on the maximum segment size. And as it is a connection oriented protocol, so it will make connection before the transmission of data. So handshaking protocol is used in order to make the connection before the actual transmission of data, and receiver will exchange the state of data, whether it's been received or not, basically the acknowledgement. And in order to make sure that the sender does not overwhelm the receiver, we will use a flow control mechanism in which receiver will advertise how much capacity receiver has in order to efficiently receive the data. So let's compare the UDP segment with the TCP segment. In the UDP segment, we have discussed that there are four fields, namely source port, destination port, length of the UDP segments, and checksum. These four fields are consisting of the UDP header, and the length of this header is 32 bits, which has been divided 32 bits has been divided equally. For 16 bit for source, 16 bit for destination port, and 16 bit for length, and 16 bit for section. So the UDP header has four fields, but UDP does not guarantee the transmission
which means the data can be lost or the segments can be received out of order. But in TCP, we have to make sure that the data has to be delivered in reliable, which means the data cannot be lost. If lost data, in case of loss, then it will be retransmitted. So basically, TCP's header will be much more complex than the UDP header. Let's look at the TCP segment structure, how it has been considered. There are more fields in TCP segments as compared to UDP, because in TCP we have to make sure that the data has to be delivered in reliable and in proper order. So 16 bits are for the source port in order to identify the source and the destination port, and 32 bits are for the sequence number. Sequence number basically determines the packet or the segment number. In case of lost, we will retransmit those sequence number which are not been acknowledged. So the sequence number will be of 32 bits, and similarly the acknowledgement number will determine how many packets or the segments are being received by the receiver. It will consist also of the 32 bits. So the acknowledgement number and a sequence number will be both of 32 bits. And then there is a field called the header length, and then we have some pointers called U, A, P, R, S, and F. Basically, U is for determining the priority of the data, whether it is been the urgent data or a normal regular data. So generally, it is not been used, but if U field has been set to 1, that it means the data has to be deliver more faster as compared to the other. It means the data has to be delivered in urgently. So the second field is the A field, which determine about the acknowledgement number validity, and basically it determines which acknowledgement number receiver has been waiting for. So the P field will determine about the push data, whether has to push this data now or whether have to schedule it for later. And the R field is for reset of connection, S is for syncing the connection, and F is for finishing the connection of TCP. So these three bits will be discussed later on in our connections management of TCP, how the connection management will be done. Basically these three bits, R, S, and F, are for connection management and connection establishment purpose. S is basically used for the syncing of connection, basically used to set up the connection. F will be used to finish the connection, which means the tear down of connection. R will be used to reset the connection. So these three bits are usually used for the connection establishment and connection management. And we have 16 bits for receive window size. It will determine how much receiver capacity has to receive the data. And then we have checksum, similar as compared to the UDP. 16-bit checksum which will determine whether the received segment is error-free or is error-prone. So the last field, regular field, is urgent data pointer, which will determine whether this the urgent field or the whether this data has to be placed where, in which order. Basically, it will be a pointer will define the urgency of data. And there are optional fields which consist of variable lengths, which generally are not used for TCP. And we have here is the variable length data. So you can see the TCP segment has more fields in order to deliver the data in reliable form. We have to make sure in each and every aspect that the data has to be delivered in correct and in order delivery has to be done. So that's why there are more fields in TCP segment as compared to UDP, in which there are only 4 fields, and as compared to TCP, which has more fields than UDP. And in order to know about the sequence number, basically the first byte
The sequence number will be determined based on the first byte in each segment data, and the acknowledgement number will be about the sequence number of next expected byte from the other side, and it can have the acknowledgement number. So basically sequence number जो आप ट्रांसमिट कर रहे होंगे उसकी फर्स्ट बाइट जो होगी डाटा की वो आपके सीक्वेंस नंबर होगी, और रिसीवर जो होगा बेसिकली एक्नॉलेजमेंट उसकी भेजेगा कि कौन सी वो एक्सपेक्ट करता है नेक्स्ट सीक्वेंस को। सपोज़ अगर आप ने पैकेट नंबर सेगमेंट नंबर 50 भेज दिया है, तो जो सीक्वेंस नंबर होगा वो आपका फर्स्ट बाइट्स का होगा, मतलब वो 50 का होगा सीक्वेंस नंबर, और रिसीवर क्या करेगा 50 प्लस 1 मतलब नेक्स्ट सेगमेंट्स को चाहिए, तो एक्नॉलेजमेंट नंबर जो भेजेगा 50 प्लस 1 नेक्स्ट एक्नॉलेजमेंट 51 एक्नॉलेजमेंट भेजेगा कि मुझे 50 तक रिसीव हो चुका है, 51st चाहिए। एंड हाउ रिसीवर विल हैंडल द आउट ऑफ ऑर्डर सेगमेंट्स, बेसिकली टीसीपी विल अलाउ द रीट्रांसमिशन इन ऑर्डर टू हैंडल द आउट ऑफ ऑर्डर सेगमेंट्स। इट विल बी डिस्कस लेटर ऑन इन दिस लेक्चर। सो sequence number will be of those which are usable but not are in use, and acknowledgement number will be of those which are been successfully received. So how this is implemented, so assume an example, and this host A is sending some segments to host B. The user basically types data word C is to be sent by the host A and is to be received by the host B. So how it is done, the sequence number basically data is your C and sequence number is 42, suppose the sequence number has been determined and it has been 42, and the acknowledgement number will be sent by the sender that last data which has been acknowledged is 79. So receiver will receive the acknowledgement number and will send what it will send, that it has received sequence number 42. It will increment one in this, and so the acknowledgement number will be 43 and sequence number will be 79, which means the acknowledgement of the last has been received, and it and currently the sequence number 42 has been acknowledged. So the host or the sender will receive the receipt and then will send that yes, your yes, your acknowledgement has been received, and it will send that I have finished. So it means it will send sequence number 43 and acknowledgement number to be 80, that the sequence number of 42 has been received, and it is simply a telnet scenario in which these two are remotely communicating. So how TCP works, because in last lecture we have discussed about the RTT and the timeout scenario, in which I have given you an example in which I have told you that if timer length is less than of RTT, what will happen, it will result in a premature timeout in which before receiving the acknowledgement of actual data, the sender will be sending more data and it will make the network more congested. So how to set the value of TCP timer, it should be longer than the RTT, because if it is less than the RTT, sender will have an event of premature timeout, and so in case of premature timeout, it will be sending more packets as compared to the higher value of RTT. So as compared to the higher value of timer, so the timer has to be set very accurately. But how to determine the RTT, because RTT varies. Sometimes RTT, basically RTT is the time taken by the packet to be received by the receiver and then back forth to the sender. So it is basically the two times of propagation delay. So RTT vary because current network conditions vary accordingly, because sometimes there are less packets in the network and sometimes there are more load in the network. So if we set the value of
timer to be less than the RTT, it will result in premature timeout and in which unnecessary retransmission of data has been done. So if the RTT if the timer is very short than the RTT, then it will result in premature timeout. So what we'll do if the timer has been set very large than the RTT, what it will then it will result in the slow reaction to the segment loss, and the retransmission will be done at very slow rate. So the RTT value cannot be too large or too small. It should be determined by some optimistic way so that the retransmission are been limited. It should not result in premature timeout, and it should not react slowly to the loss of segments. So how to make sure that we determine the value of RTT to be accurately? So it means we have to estimate the value of RTT. So in this case, we measure the value of RTT at some instant of time. So basically we will do here is the sampling of RTT, in which we will ignore the retransmission. Sample RTT will vary, and it will depend upon the network condition. So we want a smoother RTT, जिसमें हम हमारी कोशिश होगी कि हम कोई estimate कर लें value या कोई fix कर लें value, मतलब estimated value हमें पता चल जाए, जिसकी base के ऊपर हम लोग डिटरमाइन कर लेंगे टाइमर को, क्योंकि आरटीटी तो हर टाइम वेरी करता है, कभी कम होगा कभी ज़्यादा होगा, तो हम टाइमर को कभी कम ज़्यादा नहीं कर सकते, हमने कोई सी फिक्स वैल्यू पर रखना होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले सैम्पल आरटीटी को लेंगे। तो सैम्पल आरटीटी तो किसी भी इंस्टेंट ऑफ टाइम पे कभी कम होगा कभी ज़्यादा होगा, तो इसके बजाय हम लोग एस्टिमेटेड आरटीटी ले सकते हैं। अब एस्टिमेटेड आरटीटी कैसे लिया जाएगा, तो उसके लिए फिर हम लोग कुछ इस तरह से करते हैं कि एवरेज वैल्यू ले लें, कि उसके लिए फार्मूला कुछ इस तरह से है कि एस्टिमेटेड आरटीटी का फार्मूला ये है कि अगर आपने एस्टिमेट करना आरटीटी को, सो इट विल बी अबाउट 1 माइनस अल्फा इनटू एस्टिमेटेड वैल्यू ऑफ आरटीटी ऑफ लास्ट एस्टिमेटेड वैल्यू ऑफ आरटीटी प्लस अल्फा इनटू सैंपल वैल्यू ऑफ आरटीटी। सैंपल वैल्यू जो है वो आपकी करंट वैल्यू ऑफ आरटीटी होगी, और ये जो है बेसिकली आपका वेटेड मूविंग फंक्शन है, वेटेड मूविंग एवरेज फंक्शन है, और ये एक्सपोनेंशियली तौर पर डिपेंड करेगा अल्फा के ऊपर, और अल्फा की जो टिपिकल वैल्यू है वो 0.125 सेंड की जाती है। इसमें पास्ट वैल्यूज़ की इस वजह से ऐड की जाती है ताकि आपके पास जो वेरिएशन है उसको हम लोग कैटर कर सकें। अब कैसे होगा, जो सैंपल आरटीटी है वो आपके पास ये ब्लू लाइंस में शो हो रहा है, इसमें क्या होता है, कभी आपके पास कम होगा आरटीटी, कभी ज़्यादा होगा, जो कि आपके पास शो हो रहा है कि एस्टिमेट जो सैंपल आरटीटी है वो कभी कम है कभी ज़्यादा है, क्योंकि नेटवर्क में कंडीशंस कभी कम ज़्यादा होती हैं। जबकि एस्टिमेटेड आरटीटी जो, जैसे अब आप देख सकते हैं, लोएस्ट जो है वो अराउंड 180 सैंपल आरटीटी है, और हाईएस्ट जो है वो अराउंड 330 आरटीटी है, तो कभी कम ज़्यादा हो रहा है। तो एस्टिमेट क्या करेंगे, अगर हम लोग ये फार्मूला लगाएंगे तो बेसिकली ये आपके पास वेटेड मूविंग एवरेज करेगा, आपकी पास वैल्यूज़ की बेस के ऊपर करंट वैल्यू डिटरमाइन करेगा, और अल्फा से मल्टीप्लाई करके, तो इससे क्या होगा, आपको नियर बाय आरटीटी मिल जाएगा। जैसे अब यहाँ पे आपको अराउंड मिल रहा है, स्मूथर वैल्यू मिल रही है, जैसे अगर आप इसको कंपेयर करें, यहाँ पे आपको 180, 190 तक मिल रहा है, जबकि इधर करंट वैल्यू जो है 250 तक पहुँच चुकी थी। तो ये जो वैल्यू होगी आपके पास एस्टिमेटेड आरटीटी की, ये बेसिकली आपको स्मूथर वैल्यू देगी, ऑलमोस्ट एक्यूरेट वैल्यू देगी एज कम्पेयर टू आपके सैम्पल आरटीटी, जिसमें वेरिएशन बहुत ज़्यादा है। तो मगर अभी भी हमारा क्वेश्चन वो यही है कि हम टाइम आउट इंटरवल को कैसे सेट करें। तो टाइम आउट इंटरवल हमने कहा कि हम एस्टिमेटेड आरटीटी से कर लेंगे, मगर एस्टिमेटेड आरटीटी भी वेरी कर रहा है। तो अब इसके लिए क्या करेंगे, टाइम आउट इंटरवल के लिए, टाइम आउट इंटरवल के लिए हम लोग एस्टिमेटेड आरटीटी प्लस कुछ सेफ्टी मार्जिन डाल लेंगे। सेफ्टी मार्जिन बेसिकली आपको ये करके देगा कि वो बेसिकली वेरिएशन कर देगा, जिस तरह हम लोग किस कोई फिजिक्स में रीडिंग देते हैं प्लस एंड माइनस परसेंट, तो वो सेफ्टी मार्जिन बेसिकली आपको स्मूथ कर देगा मजीद वैल्यू को। अब सेफ्टी मार्जिन कैसे डिटरमाइन किया जाएगा, तो वो डिटरमाइन किया जाता है इस तरह, 4 × डेविएशन ऑफ आरटीटी, 4 times ऑफ डेविएशन आरटीटी प्लस जो एस्टिमेटेड आरटीटी होगा, आपको टाइम आउट इंटरवल मिलेगा। अब ये डेविएशन इन आरटीटी कैसे होगी, तो डेविएशन इन आरटीटी का फार्मूला कुछ ये है कि आपका बेसिकली
ये एस्टिमेट करेगा डेविएशन ऑफ सैम्पल आरटीटी फ्रॉम द एस्टिमेटेड आरटीटी। तो इससे आपके पास जो है वो डेविएशन आ जाएगी कि सैम्पल आरटीटी और एस्टिमेटेड आरटीटी में कितनी डेविएशन है, वो आपके पास डेव आरटीटी आ गया, उसको आप मल्टीप्लाई कर देंगे 4 से, ये आपका सेफ्टी मार्जिन हो गया। सेफ्टी मार्जिन में आप एस्टिमेटेड आरटीटी को ऐड कर लेंगे, तो अब जो आपके पास वैल्यू आएगी वो आपके पास टाइम आउट इंटरवल है। और ये टाइम आउट इंटरवल जो होगा ये आपके पास प्री मेच्योर टाइम आउट या टू स्लो टू रिएक्ट अगेंस्ट द लॉ सेगमेंट्स, वो केस आपके दोनों एलिमिनेट हो जाएंगे। तो इस वजह से आप कोई फिक्स वैल्यू ऑफ टाइम आउट सेट कर सकेंगे, और ये वो ऑप्टिमाइज या एक एफिशिएंट वैल्यू होगी एज कम्पेयर टू अगर आप एस्टिमेटेड वैल्यू लेते हैं या सैम्पल आरटीटी लेते हैं। तो ये आपके पास टाइम आउट सेट करने का था जो हमने अभी देखा। और इधर हम लोग टीसीपी के अंदर जो आरडीटी रिलायबल डेटा ट्रांसफ़र के जो हमने सिनेरियोस देखे थे उनको कुछ इम्प्लीमेंट करके, बेसिकली वो चीज़ें इम्प्लीमेंट होती हैं तभी आपके पास टीसीपी का काम होता है। अब सेंडर पे क्या कुछ काम होगा, तो सेंडर ने पहला काम तो ये करना है कि इट हैज़ टू रिसीव डेटा फ्रॉम द एप्लीकेशन लेयर। सो बेसिकली इट विल क्रिएट द सेगमेंट्स विद द प्रॉपर सीक्वेंस नंबरिंग एंड द सीक्वेंस नंबरिंग विल बी डिटरमाइंड बेस्ड ऑन द फर्स्ट बाइट ऑफ डाटा स्ट्रीम एंड इट विल स्टार्ट द टाइमर। अगर वो पहले से स्टार्ट नहीं हुआ, अगर स्टार्ट हो चुका है पहले, तो उसको रीसेट करेगा। और अगर वो मतलब एक्सपायर हो गया टाइमर तो उसको रीसेट कर देगा। और टाइमर क्या होगा, टाइमर बेसिकली आपको अभी पहले लास्ट लाइन में बता चुका हूँ कि टाइमर जो है वो डिटरमाइन होगा सेफ्टी मार्जिन प्लस एस्टिमेटेड आरटीटी। तो टाइमर जैसे ही एक्सपायर होगा तो जो आपके पास करंट सेगमेंट्स होंगे आप उनको रीट्रांसमिट कर देंगे और फिर उस केस के अंदर आप रीस्टार्ट कर देंगे टाइमर को। तो दो इवेंट्स हो गए, एक तो डाटा रिसीव करना है, सेगमेंट्स बनानी है, और दूसरा इवेंट है टाइमर को सेट करना और रीसेट करना। अच्छा, थर्ड इवेंट क्या होगा कि आपके पास कोई एक्नॉलेजमेंट रिसीव हो, तो एक्नॉलेजमेंट अगर रिसीव हो गई है तो चेक करेंगे कि कौन सी एक्नॉलेजमेंट नंबर है प्रीवियस एक्नॉलेजमेंट को जो अनएक्नॉलेज पैकेट से उनकी रिसीव हुई है या आउट ऑफ ऑर्डर हुई है। अगर ठीक है तो अपडेट कर देंगे एक्नॉलेजमेंट नंबर को और फिर स्टार्ट कर देंगे सेगमेंटेशन और सेगमेंट्स बनाएंगे और फिर स्टार्ट कर देंगे टाइमर को। अच्छा, अब रिलायबली कैसे हम लोग डेटा ट्रांसफ़र करेंगे यूनिट किसी भी, तो बेसिकली टीसीपी जो है वो आपके पास आरडीटी सर्विसेज को यूटिलाइज करता है। इसमें आपके पास जो सेगमेंट्स होंगे आरडीटी के कॉन्सेप्ट को यूटिलाइज करता है, इसमें जो सेगमेंट्स होंगे वो हम लोग पाइपलाइन भेजते हैं, मतलब हम लोग मल्टीपल सेगमेंट्स एक साथ भेज सकते हैं। और यहाँ पे क्यूमुलेटिव एक्नॉलेजमेंट का भी कॉन्सेप्ट है और हम लोग सिंगल पैकेट के ऊपर रीट्रांसमिशन भी कर सकेंगे और टाइमर की बेस के ऊपर। रीट्रांसमिशन होगी वो दो इवेंट्स की बेस के ऊपर हो सकती है, या तो आपके पास कोई टाइम आउट हो जाए, अगर टाइम आउट इवेंट हो गया तब आपने रीट्रांसमिशन करनी, इसका मतलब है पैकेट लॉस हो चुका था आपका, या अगर आपके पास या आपका जो एक्नॉलेजमेंट है वो रिसीव नहीं तो भी आपका टाइमर एक्सपायर होगा, तो इसका मतलब है कि आपने रीट्रांसमिशन करनी है। सेकेंड इवेंट जो ट्रिगर कर सकता है रीट्रांसमिशन को वो ये होगा कि आपके पास कोई डुप्लीकेट एक्नॉलेजमेंट हो जाए। डुप्लीकेट एक्नॉलेजमेंट का मतलब ये है कि आपने जो डाटा ट्रांसमिट किया था वो मतलब करेक्टली तौर पर रिसीव नहीं हुआ है, तो इस वजह से आप रीट्रांसमिट करेंगे, उसका ऑर्डर गलत मिला, तो इस वजह से आपके पास डुप्लीकेट एक्नॉलेजमेंट आ गई है। आपने टू की एक्नॉलेजमेंट का वेट कर रहे थे मगर आपको दोबारा वन की मिल गई है, इसका मतलब है कि आपका जो पैकेट नंबर टू था वो रिसीव नहीं हुआ, तो उस केस के अंदर आप दोबारा रीट्रांसमिट करेंगे। मतलब ये कि आपने पहले पैकेट वन और टू दोनों भेज दिए, जो ही पैकेट वन मिला तो उसकी एक्नॉलेजमेंट आपको मिल गई, मगर पैकेट नंबर टू नहीं मिला तो पैकेट टू के बजाय उसने दोबारा वन की एक्नॉलेजमेंट भेज दी, इसका मतलब है कि डुप्लीकेट एक्नॉलेजमेंट रिसीवर सेंटर को मिल गई है, तो इसका मतलब है कि जो रिसीवर है उसको एक्नॉलेजमेंट नंबर सॉरी पैकेट नंबर टू नहीं मिला, तो अब आपने पैकेट नंबर टू को भेजना है, तो इस वजह से आपकी रीट्रांसमिशन होगी दो इवेंट्स की वजह से। हम लोग इनिशियल तौर पर कंसिडर करेंगे एक बहुत सिंप्लीफाइड टीसीपी का सेंडर जिसमें हम लोग डुप्लीकेट एक्नॉलेजमेंट को इग्नोर करेंगे और फ्लो कंट्रोल कंजेशन कंट्रोल को इन तीन चीज़ों को इग्नोर करेंगे और बनाते हैं ज़रा टीसीपी का सेंडर कैसे बनेगा। तो टीसीपी का जो सेंडर है वो कुछ इस तरह से बन सकता है जिसमें हम लोग इग्नोर कर रहे हैं भी डुप्लीकेट एक्नॉलेजमेंट को फ्लो कंट्रोल कंजेशन कंट्रोल को। निचली तौर पर आप वेट करेंगे डेटा के लिए
चेक किया जाएगा कि इनिशियल सीक्वेंस नंबर और बेस सीक्वेंस नंबर अगर बराबर नहीं है तो, अगर बराबर हैं तो इसका मतलब है कि आपने कुछ भी अभी ट्रांसमिट नहीं करना, अगर बराबर नहीं है तो फिर आपने क्या करना है कि डेटा रिसीव करना है एप्लीकेशन से, सेगमेंट्स क्रिएट करने हैं, इसमें सीक्वेंस नंबर डालना है, चेकसम डालना है, पास कर देना है उसको आईपी के लिए जहाँ पर सेंड होगा, नेक्स्ट सीक्वेंस नंबर प्लस डेटा डालनी है आपने जो कि उसकी सीक्वेंस नंबर करंट सीक्वेंस नंबर बताएगा, और अगर टाइमर करंटली तौर पर स्टार्ट नहीं हुआ तो उसको स्टार्ट कर देना है। अच्छा, ये तो काम हो गया डेटा ट्रांसमिशन का। अगर आपके पास इवेंट होता है टाइम आउट का, तो टाइम आउट जैसे ही होगा तो वो ट्रांसमिट की जाएगी सीक्वेंस नंबर जो कि करंटली तौर पे अनएक्नॉलेजमेंट थी, और फिर रीस्टार्ट कर देंगे टाइमर को। ये आपके पास टाइम आउट के इवेंट के अंदर हो गया। अच्छा, अगर आपके पास एक्नॉलेजमेंट रिसीव होती है और उसकी वैल्यू जो होती है वो कुछ वाई वैल्यू होती है, तो हम लोग पहले चेक करेंगे कि हमारी एक्नॉलेजमेंट नंबर जो हम जिसके हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो वही एक्नॉलेजमेंट नंबर है, अगर वही है तो ठीक है, अगर नहीं तो इसका मतलब है कि आपने वो पैकेट भेजने हैं जिनकी एक्नॉलेजमेंट रिसीव नहीं हुई, और दोबारा से स्टार्ट कर देना टाइमर को। अगर वो करेक्ट सीक्वेंस नंबर था एक्नॉलेजमेंट का तो इसका मतलब है कि आपने स्टॉप कर देना टाइमर को और फिर नेक्स्ट पैकेट आपने बनाना है। तो ये आपके पास तीन इवेंट्स अकर होंगे सेंटर के ऊपर, अगर हम लोग डुप्लीकेट एक्नॉलेजमेंट और उसको इग्नोर कर दें फ्लो कंट्रोल कंडीशन कंट्रोल को। अब हम लोग ज़रा इसकी इम्प्लीमेंटेशन देखते हैं एग्जांपल्स के थ्रू। इधर ऐसा है कि आपके पास होस्ट ए और होस्ट बी, ये दो सेंडर और रिसीवर्स हैं, एक सेंडर एक रिसीवर है। होस्ट ए ने भेजा आपके पास सीक्वेंस नंबर 92, इसमें हम लोग अज्यूम करेंगे कि एक्नॉलेजमेंट लॉस हो जाती है। सीक्वेंस नंबर 92 भेजा जिसमें 8 बाइट ऑफ डाटा था, 8 बाइट ऑफ डाटा था, सीक्वेंस नंबर 92 भेजा, तो उसने एक्नॉलेजमेंट कैसे भेजेगा, 8 बाइट ऑफ डाटा प्लस सीक्वेंस नंबर, तो एक्नॉलेजमेंट नंबर मिल गई उसको 100 उसने भेजी एक्नॉलेजमेंट नंबर, मगर एक्नॉलेजमेंट नंबर लॉस हो गया। अब क्या होगा, सेंडर को तो नहीं पता कि डाटा कब तक मिलेगा, तो उसका टाइमर एक्सपायर होगा। जैसे ही टाइमर एक्सपायर हुआ उसने क्या करना है कि करंटली अनएक्नॉलेजमेंट सीक्वेंस नंबर कौन सी थी, वो आपके पास ये था डाटा 92, तो उसने दोबारा उसको रीट्रांसमिट कर दिया और फिर सेंडर रिसीवर ने उसकी एक्नॉलेजमेंट 100 भेज दी। तो इस तरह आपके पास ये हैंडल हो गया लॉस एक्नॉलेजमेंट का सिनेरियो। अब देखते हैं अगर आपके पास डाटा लॉस नहीं होता ना एक्नॉलेजमेंट लॉस होती, मगर आप जो टाइमर की वैल्यू है वो बहुत छोटी रख देते हैं, तो उस केस में क्या होगा। जैसे हमने कल भी देखा था कि आपने सीक्वेंस नंबर 92 और सीक्वेंस नंबर 100 भेजी, क्यों, क्योंकि सीक्वेंस नंबर 92 जो है प्लस 8 बाइट्स ऑफ डाटा वो आपके पास डिटरमाइन करेगा नेक्स्ट सीक्वेंस नंबर, तो 100 होगा नेक्स्ट सीक्वेंस नंबर जिसमें 20 बाइट ऑफ डाटा है। तो ये क्या करता है, टाइमर बहुत छोटा रखता है सेंडर, तो जैसे इसने डाटा भेजा रिसीवर को रिसीव हो गया, मगर जो RDT था वो उससे छोटा आपने टाइमर रखा, तो क्या होगा कि जैसे ही टाइमर एक्सपायर हुआ तो वो पहला जो डाटा है उसको दोबारा भेज देगा 92 और 8 बाइट ऑफ डाटा को, उसको दोबारा भेज दिया, इधर से उसको 100 रिसीव हो गया और उसको फिर 120 रिसीव हो गया। तो यहाँ पे जो है रिसीवर के ऊपर क्या हो रहा है, अगर आप सेंडर पे टाइमर को बहुत छोटा रखते हैं तो रिसीवर के पास मल्टीपल पैकेट्स या डुप्लीकेट पैकेट रिसीव हो जाते हैं, जिस वजह से आपके पास नेटवर्क में आप देख रहे हैं पैकेट्स नंबर ऑफ ट्रांसमिशन जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो प्रीमैच्योर टाइमर भी हमने नहीं करना, तो टाइमर की ऑप्टिमाइज वैल्यू हमने सेट करनी है। अब अज्यूम करते हैं अगर आपके पास क्यूमुलेटिव एक्नॉलेजमेंट हो, क्यूमुलेटिव एक्नॉलेजमेंट कैसे मिलेगी आपके पास, कि आपने दो पैकेट्स भेजे 92 और 100 सीक्वेंस नंबर के साथ, आपके पास सेंडर ने क्या किया कि एक्नॉलेजमेंट भेजी 100 की भी और एक्नॉलेजमेंट भेजी 120 की भी, जैसे ही उसको 120 की एक्नॉलेजमेंट मिलेगी तो वो क्या करेगा कि वो अज्यूम करेगा कि उसको कौन सी मिल चुकी है, उसको 100 और 120 मिल चुकी है, तो उसका मतलब है रिसीवर ने दोनों की एक साथ एक्नॉलेजमेंट भेज दी, जबकि उसने दो एक्नॉलेजमेंट भेजी थी, मगर सेंडर ने अज्यूम ये कर लिया कि क्यूमुलेटिव एक्नॉलेजमेंट है, तो इसका मतलब उसने अज्यूम ठीक किया है। और क्यूमुलेटिव एक्नॉलेजमेंट का फ़ायदा ये होता है कि हम लोग क्योंकि क्यूमुलेटिव एक्नॉलेजमेंट इस केस में किसकी मिली है, आपके पास 120 की, तो सेंडर ने अज्यूम किया कि उसको 120 तक का डाटा मिल चुका है, नेक्स्ट किस तरह भेजेगा, नेक्स्ट सीक्वेंस नंबर क्या होगा, 120 सीक्वेंस नंबर होगा, 100 प्लस 20 वो सीक्वेंस नंबर, और उसमें 15 बाइट ऑफ डाटा उसने भेज दिया, तो आपके पास क्यूमुलेटिव एक्नॉलेजमेंट का सिनेरियो भी
कवर हो गया, जिसमें आपने ये देखा है कि एक्नॉलेजमेंट लॉस हो चुकी है, मगर क्यूमुलेटिव एक्नॉलेजमेंट अगर हम लोग लगा देते हैं सेंडर के ऊपर, तो उससे फ़ायदा ये होता है कि हाँ वह हमें दोबारा से 100 वाली एक्नॉलेजमेंट का अगेंस्ट जो पैकेट था वो जो रिसीव नहीं हुआ वो अब हमें दोबारा भेजने की ज़रूरत नहीं, हम लोग नेक्स्ट सिक्वेंस नंबर को भेज देंगे, क्योंकि सेंडर अज्यूम ये कर रहा है कि आपके पास 120 तक डेटा रिसीव हो चुका है, अब नेक्स्ट डेटा को भेजते हैं। तो अब एक्नॉलेजमेंट की जनरेशन कैसे होगी, तो कुछ रिसीवर के ऊपर इवेंट्स अकर होंगे और उसके अगेंस्ट कुछ एक्शन लिया जाएगा। पहला इवेंट ये हो सकता है कि आपके पास जो डेटा है वो इन ऑर्डर में अराइव हो गया, जो मतलब जो जिसकी आप एक्सपेक्टेड सीक्वेंस नंबर था वही दैट इज़ अराइव्ड एट योर रिसीवर, सो इट मींस दैट यू हैव टू सेंड नेक्स्ट, यू हैव बीन रिसीव ऑल द एक्सपेक्टेड सीक्वेंस नंबर एंड इट इज़ बीन ऑलरेडी एक्नॉलेज्ड। सो वट इट विल डू if the in order segments with all the expected sequence number are arrived, so it means it will delay the acknowledgement and wait for 500 milliseconds, and for the next segment if no segment then it will send the acknowledgement of current data. It will be waiting for 500 milliseconds because receiver ye karega ke aapke paas itni der is waqt wait kar raha hai taaki aur bhi packets aa jaye, अगर और भी पैकेट्स आ जाते हैं तो उनकी फिर एक साथ एक्नॉलेजमेंट भेज दी जाए। अच्छा, नेक्स्ट केस अज्यूम दैट ऑल दी पैकेट्स आर रिसीव्ड इन ऑर्डर एंड देर इज़ वन सेगमेंट विच हैज़ द पेंडिंग एक्नॉलेजमेंट, सो इट विल डू व्हाट इट विल डू, इट विल परफॉर्म, इट विल डू द इमीडिएट सेंडिंग ऑफ क्यूमुलेटिव एक्नॉलेजमेंट एक्नॉलेजिंग दैट बोथ और packets has been received in order, and in case out of order of segments are been arrived, it will detect the gap and it will send duplicate acknowledgement of the next expected byte. So if the out of order segments is arrived, so it will send the next expected byte. So in case the lost segment has been received by the receiver, it will immediately send the acknowledgement, and this is fourth case, and it will lower the gap of lost segments. So अब TCP में flow control क्या होता है? TCP में flow control ये होता है आपके पास कि receiver अपना buffer size या अपना जो queue का length है वो advertise करता है कि मैं इतनी length of packets को एक time पर receive कर सकता हूँ, जो सेंडर है वो उससे ज़्यादा ना भेजे, क्योंकि अगर सेंडर ज़्यादा रेट पे ट्रांसमिट करेगा तो रिसीवर जो है वो कम रेट पे जब रिसीव करेगा तो उस केस में क्या होगा, पैकेट्स लॉस होने का खतरा है, वो देर में प्रोसेसिंग करेगा तो उसके ऊपर पाइलअप हो जाएंगे पैकेट्स, जिस वजह से वो स्लो कर देगा सारे कम्युनिकेशन को। तो फ्लो कंट्रोल ये करता है कि डेटा ट्रांसमिशन से पहले कनेक्शन जब बनेगा तब रिसीवर जो है वो अपना बफर साइज़ एडवर्टाइज करता है सेंडर को कि मेरी इतनी कैपेसिटी है, इससे ज़्यादा आप ट्रांसमिट ना करें। तो जो टीसीपी सॉकेट रिसीवर होते हैं वहाँ पे बफर्स बेसिकली दे एडवर्टाइज देयर बफर कैपेसिटी इन द रिसीविंग एंड एंड टू द सेंडर एंड एंड इट विल हेल्प इन द फ्लो कंट्रोलिंग ऑफ ओवरऑल कम्युनिकेशन। सो रिसीवर विल एडवर्टाइज द फ्री बफर स्पेस विच विल इंक्लूड योर रिसीवर विंडो टू रिसीव द साइज and in whole receiver buffer we cannot advertise the whole buffer space because in the whole buffer space there are some data which has been buffering which is currently utilizing the buffer space, so we will advertise only the free buffer space. So receiver window basically consists of the will represent about the free buffer space. The total length of buffer space we cannot advertise it because some part of buffer is being utilized by currently some segments. So it will guarantee that receiver will receive certain amount of data and sender will not overwhelm his transmission and it will not result in a pile of packets being received at the receiver and it will efficiently tackle its buffer space as well. So it will help in the performance of networks. So now
Now, assume you have to transmit data in reliably. So how TCP will work, basically it will, before the transmission of data, it will make the connection between sender and receiver. So before exchanging the data, TCP will make the connection between the sender and receiver. Basically it will be a handshaking process in which TCP sender and receiver will have to agree upon the connection establishment, and in this connection establishment receiver will advertise this free buffer space and will agree upon certain parameters, and then these parameters will determine how the connection has to proceed. So it is done by TCP connection management. You can see that at the sender end, the connection connection state has to be in the established mode. The connection variable will be sent to the by the client to the server, and it will advertise the receiver buffer space at the client end and the to the receiver. And what will server do? It will basically establish the connection between these two and between the client and the server using the TCP connection management. So how connection is being established? Assume a two-way handshake process of TCP, in which a client has to connect with the server. So how a human connect with the each other. So what human do here is assume example of Alice and Bob. So Alice will say, okay, Bob, let's talk. So the connection will be established, and by whom? By the Bob, by saying, okay, let's talk. So here, in case of network, client will send the connection request, and as soon as the connection request is being received by the server, it will check its state whether it can receive the connection or not, and then it will acknowledge the connection by saying, okay, let's establish connection. So the connection will be established by sender and by the client and the receiver. So yes, there are problem in this because server hasn't known when the connection is established. As soon as it receives the request, it will establish his connection, but the client hasn't made the connection yet, but it will receive the acknowledgement by the server after some time, but the connections are already been established. So two-way handshake here will result in the variable delay, and it will connection is already been established, but due to delay the client will establish the connection after some time. So assume a failed, how this two-way handshake will fail. Firstly, there is no issue with it, because यहाँ पे क्या हुआ है कि client ने server को connection की request की है, server ने थोड़ी देर के बाद उसको reply कर दिया है, और जो packet है वो काफ़ी देर बाद उसको मिला है, कोई भी वजह हो सकती है, network में delay था, तो अभी timer expire नहीं हुआ है, ठीक है? अगर timer expire हो जाता है इसका connection request का, तो क्या होता, फिर हम देखते हैं. तो इसका मतलब ये है कि उसके क्लाइंट को कनेक्शन टर्मिनेट करने से पहले पहले उसको कनेक्शन एस्टैब्लिशमेंट की रिक्वेस्ट मिल गई है, तो यहाँ पर कनेक्शन कंप्लीट हो गया. अब अज्यूम करते हैं कि टाइमर एक्सपायर हो जाता है. टाइमर एक्सपायर हो जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पर अज्यूम करते हैं कि उसका टाइमर एक्सपायर हो गया, तो वो दोबारा रीट्रांसमिट कर देगा कनेक्शन की रिक्वेस्ट को. जैसे इसने रीट्रांसमिट की कनेक्शन की रिक्वेस्ट, अज्यूम करते हैं वो काफ़ी देर बाद मिली, और इतनी देर बाद मिली कि आपके पास जो ये कम्युनिकेशन थी एक्चुअली हो चुकी थी, क्लाइंट ने उसका कनेक्शन टर्मिनेट कर दिया यहाँ पे. तो अब क्या होगा, सर्वर को बहुत देर बाद मिली कनेक्शन एस्टैब्लिशमेंट की रिक्वेस्ट जो रीट्रांसमिट की थी हमने. तो इस केस में क्या होगा, इस केस में होगा ये कि सर्वर को मिल चुकी है, मगर क्लाइंट ने तो अब कनेक्शन क्लोज कर चुका है. क्यों? क्योंकि वो कम्युनिकेशन कर चुका है यहाँ पे. अगर उसने चूँकि रीट्रांसमिट की थी, रीट्रांसमिट जो रिक्वेस्ट थी बहुत देर बाद मिली है,
तो अब सर्वर तो जो इसको रिक्वेस्ट मिलेगी वो ओपन कर देगा कनेक्शन, मगर उसका यहाँ पे कोई क्लाइंट नहीं है। तो इस तरह का जो सिनेरियो आपके पास हाफ ओपन कनेक्शन सिनेरियो कहलाता है, जिसमें आपके पास सर्वर ने तो ओपन कर दिया कनेक्शन मगर क्लाइंट चूँकि क्लोज कर चुका था और जो उसने रीट्रांसमिट किया था पैकेट वो आपके पास काफ़ी देर बाद मिला है, तो इस केस को हम लोग हाफ ओपन कनेक्शन कहते हैं। तो टू वे हैंडशेक यहाँ पे भी फेल हो सकता है। दूसरा ये हो सकता है कि दूसरा ये हो कि आपके पास क्लाइंट जो है वो सर्वर को रिक्वेस्ट भेजे और सर्वर जो ही उसको रिसीव होती है कनेक्शन की रिक्वेस्ट, उसको इस्टेब्लिश कर देता है और उसकी एक्नॉलेजमेंट भेज देता है। एक्नॉलेजमेंट काफ़ी देर बाद मिलती है, अगर जैसे ही मिलती है तो क्लाइंट डेटा अपना भेज देता है। तो यहाँ पे तो बहुत सिंपल सा काम है। अच्छा, अब क्या होता है, अब होता ये है कि अगर प्री मेच्योर टाइमर हो ना तो क्या होगा कि यहाँ पे आपके पास फिर दोबारा से ये रीट्रांसमिट कर दिया कनेक्शन की रिक्वेस्ट को। तो जैसे ही उसने रीट्रांसमिट किया कनेक्शन की रिक्वेस्ट को, ये दोबारा से हाफ ओपन हो गया। सर्वर ने तो यहाँ पे फॉरगेट कर चुका है उसकी रिक्वेस्ट। जो इसका हाफ ओपन हो गया, तो हाफ ओपन हो गया कनेक्शन, तो इसने तो डाटा एक्सेप्ट करना था मगर उसने उसकी एक्नॉलेजमेंट नहीं भेजी, तो वो नेक्स्ट रीट्रांसमिट कर देगा उसी डाटा को। तो इस केस में क्या होगा कि वो आपके पास फिर टू वे हैंडशेक फेल हो जाएगा। तो इसको कैसे हम लोग हैंडल कर सकते हैं, इसको इस तरह हैंडल कर सकते हैं कि हमारे पास थ्री वे हैंडशेक हो। थ्री वे हैंडशेक कैसे होगा कि क्लाइंट जो होगा पहले रिक्वेस्ट भेजेगा, इनिशियल सीक्वेंस नंबर चूज करेगा, सिंक रिक्वेस्ट भेजेगा सीक्वेंस नंबर के साथ। इस वक्त क्लाइंट लिसन कर रहा है और उसने सिंक सेंड कर दिया है, मतलब कनेक्शन की रिक्वेस्ट सेंड कर दी है। जैसे ही कनेक्शन की रिक्वेस्ट सेंड होगी तो सिंक रिसीव के नाम से उसकी एक्नॉलेजमेंट भेजेगा। अभी कनेक्शन नहीं बनाएगा सर्वर, टू वे हैंडशेक होता तो यहाँ पे कनेक्शन बन चुका होता। अच्छा, जैसे ही उसको कनेक्शन एस्टेब्लिशमेंट की एक्नॉलेजमेंट मिलेगी क्लाइंट को, अब क्या होगा, अब क्लाइंट जो होगा जो ही उसको एक्नॉलेजमेंट मिलेगी तो क्लाइंट अपना कनेक्शन एस्टेब्लिश कर लेगा। और क्या करेगा, कनेक्शन एस्टेब्लिशमेंट करते ही वो एक्नॉलेजमेंट की भी एक्नॉलेजमेंट भेजेगा। तो जैसे ही एक्नॉलेजमेंट की एक्नॉलेजमेंट मिलेगी सर्वर को, तब सर्वर अपना कनेक्शन बनाएगा। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में आपके पास जो टू वे हैंडशेक के अंदर मसले आ रहे थे वो हल हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे सर्वर खुद ही पहले कनेक्शन बना देता था, क्लाइंट को पता ही नहीं होता था। यहाँ पे पहले क्लाइंट को पता चलेगा थ्री वे हैंडशेक में और वो फिर उसको एक्नॉलेज करेगा। तब तक जब तक वो एक्नॉलेजमेंट नहीं भेजता, एक्नॉलेज की एक्नॉलेजमेंट दोबारा नहीं भेजता, तब तक सर्वर का कनेक्शन नहीं बनाएगा। तो ये जो एक्नॉलेजमेंट की एक्नॉलेजमेंट दोबारा भेजना है, ये बेसिकली बताता है कि क्लाइंट अभी भी कनेक्शन करना चाहता है। तो जैसे ही उसको एक्नॉलेजमेंट प्लस वन मिलेगा दोबारा से, तब वो उसको कनेक्शन को बना देगा। तो ये आपके पास थ्री वे हैंडशेक जो है वो टू वे हैंडशेक के अंदर जो मसले हैं उसको रिजॉल्व कर देता है। अब कनेक्शन तो बन गया, डेटा भी ट्रांसमिट हो गया, अब कनेक्शन को क्लोज कैसे करना है, क्योंकि कनेक्शन क्लोज नहीं होगा तो क्लाइंट जो है वो कुछ भी ट्रांसमिट कर सकता है सर्वर को। तो कैसे क्लोज हो सकता है, तो कनेक्शन क्लोजिंग मैकेनिज्म कैन बी डन आइदर बाय द क्लाइंट और द सर्वर। दे कैन सेंड बेसिकली FIN bit with 1, if the FIN bit has to be set by 1, it means the server has to be closed, connection has to be closed. This FIN bit can be sent by either client or the server. So as soon as the FIN bit is been received by other entity, by the client or the receiver, then the receiving entity will send the acknowledgement to the FIN bit. And on receiving the FIN bit acknowledgement, both will terminate the connection. So simultaneous exchanges of FIN bits can be done. So let's see how connection has been closed. Assume here the client and server has established the connection. So assume here that clients wants to close the connection. So it will send a FIN bit. So it cannot. It will be showing that he or she will not be sending data any further. So as soon as the FIN bit received by the server, it will close its connection and it will send the acknowledgement to the FIN bit. And as soon as the
FinBit has been received by the client. It will wait after some time and will send the acknowledgement to the FinBit. And after receiving the acknowledgement to the FinBit, it will firstly, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ये होगा जैसे ही उसको FinBit मिलेगी तो वो आपके पास क्लोज करेगा, मगर अभी वेट भी करेगा. क्यों? क्योंकि वो क्लाइंट की तरफ से एक्नॉलेजमेंट का वेट करेगा. जैसे ही वो अपनी तरफ से क्लोज की एक्नॉलेजमेंट भेज देगा कि मुझे आपकी FinBit रिसीव हो चुकी है, तो सर्वर की जैसी एक्नॉलेजमेंट क्लाइंट के पास रिसीव होगी तो वो सेकंड एक्नॉलेजमेंट, सेकंड टाइम FinBit की एक्नॉलेजमेंट का वेट करेगा क्लाइंट. तो जैसे ही सेकंड टाइम उसको दोबारा FinBit मिलती है, तब उसके पास जो है वो कनेक्शन दोनों क्लोज करेंगे परमानेंटली तौर पे. जब तक दूसरी दफ़ा FinBit की एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलती, तब तक दोनों कनेक्शन टेम्प्रेरी तौर पर क्लोज करेंगे. तो इसका मतलब ये होगा कि सर्वर अब उसके कनेक्शन को बंद करना चाहता है. अच्छा, अभी हमने फ्लो कंट्रोल की बात कर ली है, कनेक्शन मैनेजमेंट की बात कर ली, इसमें कनेक्शन एस्टेब्लिशमेंट कैसे होगी, कनेक्शन क्लोज कैसे होगा. अब बात करते हैं हम लोग, अगर कंजेशन आ जाए नेटवर्क के अंदर तो कंजेशन को TCP कैसे हैंडल करता है. कनेक्शन क्या होती है? कनेक्शन इस वजह से होती है कि बेसिकली कंजेशन इस वजह से होती है नेटवर्क में कि आपके पास नेटवर्क में पैकेट्स ज़्यादा हों. अगर पैकेट्स ज़्यादा होंगे तो इसका मतलब है कि जो ट्रांसमिशन है वो काफ़ी टाइम ले रही होगी. जैसे अगर आपके पास सड़क पे ट्रैफिक ज़्यादा होगी तो उसका मतलब है कि जो मूवमेंट ऑफ ट्रैफिक होगी वो काफ़ी स्लोली होगी, तो उसको वजह से हम लोग ट्रैफिक जाम कहते हैं. इसी तरह अगर नेटवर्क में पैकेट्स ज़्यादा होंगे या सेगमेंट ज़्यादा होंगे तो वो नेटवर्क में कंजेशन या नेटवर्क को जैम कर देंगे, नेटवर्क की ट्रैफिक को. तो इसका मतलब ये है कि जो पैकेट्स होंगे वो लॉस हो सकते हैं या डिले हो सकते हैं. तो ये जो हमारे पास कंजेशन को कंट्रोल करने का प्रॉब्लम है, ये हमारे पास नेटवर्क के टॉप 10 प्रॉब्लम में से एक प्रॉब्लम है. अब TCP को कैसे हल करता है? TCP का जो कनेक्शन कंट्रोल मैकेनिज्म है वो वर्क करता है आपके पास एडिटिव इंक्रीज एंड मल्टीप्लिकेटिव डिक्रीज के ऊपर. ये प्रिंसिपल जो है एडिटिव इंक्रीज एंड मल्टीप्लिकेटिव डिक्रीज, ये हेल्प करता है TCP को कंजेशन को कंट्रोल करने के लिए. बेसिकली किस तरह करेगा, इसमें हम लोग डिटेक्ट नहीं करेंगे कंजेशन को, बस सॉरी हम लोग डिटेक्ट करेंगे कंजेशन को और उसकी बेस के ऊपर हम लोग इंक्रीज या डिक्रीज करेंगे. अगर कंजेशन होगी तो हम लोग डिक्रीज कर देंगे ट्रांसमिशन को, और अगर कंजेशन नहीं हुई तो इसका मतलब हम लोग इंक्रीज कर सकते हैं. तो इसमें क्या होगा, इसकी अप्रोच कुछ तरह से है कि चूँकि हमने TCP में विंडो साइज या पाइपलाइन प्रोटोकॉल्स को इम्प्लीमेंट करते हैं, इसका मतलब ये है कि हम लोग मल्टीपल पैकेट्स भेज सकते हैं एक टाइम के ऊपर. इसका मतलब ये है कि आपके पास विंडो साइज़ होगा या ट्रांसमिशन विंडोज़ होगी जिसमें आप पैकेट्स को भेज रहे होंगे. तो क्या किया जाएगा, अगर आपके पास सक्सेसफुल पैकेट रिसीव हो गया है और उसमें कोई लॉस डिटेक्ट नहीं हुआ, तो इसका मतलब है कि आप जो विंडो आपका साइज है उसको बाय वन इंक्रीज कर देंगे. इसका मतलब है अगर आपने अगर इस टाइम पे 3 पैकेट्स भेजे थे, अगर आपकी विंडो साइज ट्रांसमिशन विंडो साइज जो है वो 3 है और इस वक्त कोई पैकेट लॉस नहीं हुआ, सारे सक्सेसफुल जॉब रिसीव हो चुके हैं, तो आप विंडो साइज को बाय 1 इंक्रीमेंट कर देंगे. तो नेक्स्ट जो आप पैकेट ट्रांसमिट करेंगे वो अब 4 होंगे. मतलब ये है कि अगर आपकी पहले ट्रांसमिशन हुई उसमें विंडो साइज 3 था, सक्सेसफुल ट्रांसमिशन हुई, तो नेक्स्ट ट्रांसमिशन पे आपका विंडो साइज 4 होगा. अच्छा, इन केस अगर आपके पास कुछ पैकेट लॉस हो जाते हैं और आपका विंडो साइज 3 था, तो उसका हाफ हम लोग कर लेंगे, मतलब 1.5 विच इज इक्वल टू 2, तो हम लोग इसको डिक्रीज कर देंगे जैसे ही लॉस डिटेक्ट होगा. तो अगर आप का लॉस डिटेक्ट हो जाता है तो जो करंट विंडो साइज होगा उसका आप हाफ कर लेंगे. तो कैसे होगा, कुछ इस तरह से आपके पास होता है. तो ये जो AMID मतलब एडिटिव इंक्रीज मल्टीप्लिकेटिव डिक्रीज है, ये आपके पास कंजेशन को हेल्प करता है. क्यों? अगर कंजेशन नहीं होगी तो इसका मतलब है कि पैकेट लॉस नहीं हुए, तो आप ज़्यादा पैकेट भेज सकते हैं. अगर कंजेशन हो गई है तो आप अपने ट्रांसमिशन रेट को कम कर दें. बेसिकली आप कंजेशन जो विंडो साइज है, करंट विंडो साइज, उसको आप हाफ पे लें और फिर उसके बाद ट्रांसमिट करेंगे. अगर वो सक्सेसफुल हो जाती है तो फिर आप बाय वन ऐड कर लेंगे.
तो इस वजह से हम लोग एडिटिव इंक्रीज मल्टीप्लिकेटिव डिक्रीज कहते हैं। ये आपके पास हेल्प करता है कंजेशन कंट्रोल करने के लिए। कैसे कि यहाँ पे भी आपके पास करंट विंडो साइज होगा, ये सक्सेसफुल ट्रांसमिशन अगर हो जाती है तो फिर तो इंक्रीज होगा। अज्यूम करें यहाँ पे लॉस हो जाता है, तो यहाँ पे सपोज ये 2 पे था, आपके पास ट्रांसमिट हुआ, कोई लॉस नहीं हुआ, इंक्रीज हो गया। मगर जैसे ही आपने इंक्रीज़ किया ट्रांसमिशन हुई, तो फिर यहाँ पे अब क्या होगा, यहाँ पे अब लॉस हो गया। जैसे ही लॉस हुआ तो क्या करेंगे, उसका हाफ़ पे ले जाएंगे, तो इसके हाफ़ पे ले आए, अच्छा फिर ट्रांसमिट करेंगे हाफ़ पे, और अगर वो सक्सेसफुली ट्रांसमिट होता गया तो हम लोग इंक्रीज़ करते जाएंगे। अगर वो फिर लॉस हो गया फिर हम उसको हाफ पे ले आएंगे, फिर सक्सेसफुल इस तरह ही आपके पास चल जाएगा। तो एक तरह से जो बिहेवियर है इसको हम लोग कहते हैं कि ये शॉर्ट उथ बिहेवियर कहलाता है AMID का, और ये हेल्प करता है AMID जो है कंजेशन कंट्रोल के लिए। कंजेशन कंट्रोल के डिटेल के ऊपर बात करें तो जो सेंडर जो है वो आपके पास लिमिट कर रहा है ट्रांसमिशन को, कि वो चेक कर रहा है कि आइदर जो करंट विंडो है वो सारी की सारी रिसीव हो गई है, या वो उसमें कोई लॉस है। अगर लॉस है तो उसको डिक्रीज़ कर देगा रेट को, अगर लॉस नहीं है तो उसको इंक्रीज़ कर देगा। तो ये था आज का हमारा लेक्चर रिगार्डिंग द TCP। सो आई होप यू ऑल विल प्रिपेयर फॉर दिस लेक्चर एंड वी विल डिस्कस योर क्यूरीज इन द क्वेश्चन आंसर सेशन ऑन थर्सडे इंशाल्लाह। ओके, अल्लाह हाफिज़ फॉर नाउ।